एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर दी तो फिर मैं अपने आप की भी नहीं सुनता। शुरू उन्होंने किया है, खत्म मैं करूंगा। हम यहाँ के रॉबिन हुड हैं, रॉबिन हुड पांडे। हम तुम में इतने छेद करेंगे कि कंफ्यूज हो जाओगे कि सांस कहां से ले और बातें कहां से। अभी तक सबको निलाया है। बेटा एक गुटखा खाने का इतना शौक है तो एक काम कर, एक दोस्त और बना, कांधा देने के काम आ गया। कमाल करते हो यार। पुलिस वाले को ठोकने का अंजाम पता है क्या है? 21 साल जेल और ठुकाई अलग से। और इस पुलिस वाले ने अगर तुम्हें ठोका तो प्रमोशन अलग से और बहादुरी कम है। टाइगर शिकार तो सब करते हैं, लेकिन टाइगर से बेहतर शिकार कोई नहीं करता।